दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी लाइव कॉन्फ्रेंस में अच्छे से बात नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनका माइक्रोफोन में कोई अच्छे से मतलब कोई खराबी आ जाती है, क्योंकि उनके माइक्रोफोन में बजिंग साउंड आती है। उनकी माइक्रोफोन की आवाज़ जो है वो बहुत ही कम आती है। उसी को फिक्स करने के लिए बने रहिए मेरे साथ। हेलो गाइस, मेरा नाम है चर्चित सोगानी। वेलकम टू सी एस क्रिएटर्स यूट्यूब चैनल। तो गाइज उसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले अपने सेटिंग्स ओपन करनी है। सेटिंग्स ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। इधर के आपके गियर टाइप का एक आइकन मिलेगा, आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड आपकी सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। फिर आपको सेटिंग्स के अंदर सिस्टम के ऊपर क्लिक कर देना है एंड देन सिस्टम के अंदर आपको बहुत सारे सिस्टम मिल जाएंगे जैसे लाइक डिस्प्ले वगैरह। एंड आपको यहाँ पे इधर कॉर्नर में आपको ना एक साउंड वाला ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो आपको साउंड वाला ऑप्शन मिल रहा है। तो साउंड वाले ऑप्शन के अंदर आपको क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे अपने साउंड के बारे में, मतलब आपके माइक्रोफोन कैसे काम करते हैं ये सब देख सकते हो। तो गाइस आपको इधर की साइड क्या करना है, इधर कॉर्नर में आपको साउंड कंट्रोल पैनल का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपका कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको इस इंटरफेस में रिकॉर्डिंग्स के अंदर क्लिक करके जो भी जिस डिवाइस पे आपके टिक लगा रखा है आप उस डिवाइस पे डबल क्लिक कर देना है। तो ज़्यादा बोल गया। तो डबल क्लिक करने के बाद आपको लिस्टन पे क्लिक करना है, लेवल्स पे सॉरी। एंड फिर आपको इधर की साइड माइक्रोफोन को 100 पे सेट करना है ना। अगर आपके माइक्रोफोन में बजिंग साउंड है तो आपको माइक्रोफोन बूस्ट को एकदम 0 पे सेट करना है। कुछ आपको एनहांसमेंट में भी मिल जाएंगे, इन दोनों को टिक कर देना है। ये आपको रियल टेक HD ऑडियो ड्राइवर से पता चलेगा, क्योंकि आपके अगर आपके पास नहीं है तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हो डाउनलोड करना है कि नहीं। एंड फिर आपको यहाँ पे एडवांस के अंदर जाना है। तो मैं एडवांस के अंदर चल जाता हूँ। एडवांस के अंदर आपको इधर के साथ DVD क्वालिटी पे सेट कर देना है एंड DVD क्वालिटी पे सेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो एकदम अच्छे से फिक्स हो जाएगी। एंड नहीं हुई तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना आप। तो गाइस अगर आपकी प्रॉब्लम फिक्स हुई तो इस वीडियो को जरूर से जरूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ एंड और इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करेगा मोर वीडियोस के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दी वीडियो। Storybox Audio.